एक कक्षा में शिक्षक ने सवाल पूछा और एक तोता ने तुरंत जवाब दे दिया। सभी छात्र आश्चर्यचकित होकर एक दूसरे की ओर देखने लगे, जैसे उन्होंने किसी जादू को देखा हो। फिर एक छात्र ने हंसते हुए कहा, बिल्कुल, ये तो चीटिंग एक्सपर्ट साबित हुआ। शिक्षक थोड़ी देर के लिए चौंक कर फिर मुस्कुराते हुए बोला, लगता है हमें इसे कक्षा में शामिल करना होगा। कक्षा में हंसी और मजाक का माहौल बन गया, जैसे सबने मिलकर एक नई परंपरा शुरू करने का फैसला किया। उस दिन के बाद तोता कक्षा का सबसे प्रिय सदस्य बन गया, जो हर सवाल का मजेदार जवाब देता था।